हेलो एवरीवन, जो स्वागत है आप सबका लेक्चर 24 ऑफ मैथ सीरीज़ में। सो शुरू करते हैं पहली स्लाइड के साथ, जिसमें सारे के सारे क्वेश्चंस हैं। आप इसको पॉज करके नोट कर सकते हैं इन क्वेश्चंस को और इनके आंसर्स लिख सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं GS1 के क्वेश्चन के साथ, जो कि है स्लम्स के ऊपर। सो इन द लास्ट फ्यू डेकेड्स इंडिया हैज़ सीन एन इंक्रीजिंग नंबर ऑफ पीपल माइग्रेटिंग फ्रॉम रूरल टू अर्बन एरियाज इन सर्च ऑफ वर्क and for better living conditions. In this context, suggest steps to be taken by the government to address the growing slum issue. So the question is steps taken by the government to address the growing slum issue. So aap introduction mein you can quote a fact, isme aap quote kar sakte hain, nearly 17% of India's urban population is living in slums. So what measures does the government need to take? So ये जो measures है, पहला है at urban level, ठीक है, next is for slum upgradation and next is at rural level. तो तीनों levels पर हम देखेंगे कि क्या government steps ले सकती है। तो सबसे पहले at urban level we need to have planned development of cities, so which should actually incorporate proper plans for slums also or proper plans for migrants to avoid problems in the urban area, kyunki ever expanding cities hain to migration hoga hi aur slums ki problem aayegi hi. To migrant population ke liye ya agar aap kahein ki proper plans for slums hi hone chahiye. Next, develop satellite towns so that the property and resources of big cities gets evenly distributed. Jaise agar hum dekhe to Delhi ke aas pass Noida, Gurgaon, theek hai, etc. they have developed. So you need to develop, the government needs to develop satellite towns. Then focus on slum redevelopment under housing for all scheme with the cooperation of private sector. So private sector ko bhi you can involve. Then what can be done for slum upgradation? So ab jo slums hain, the government should try to provide basic amenities like water supply, proper sewage, education and health facility to people living in the slums by implementing the government schemes effectively. तो जो slum के लोग हैं उनको या तो slum dwellers को rehabilitate करने के लिए government ही वहाँ पर उस land को reclaim करके उनको housing for all के under housing provide करे या satellite towns develop करे. तो different हैं. और अगर आप slums की ही upgradation कर रहे हो तो you can start by providing them with basic amenities, ठीक है, municipal bonds, ठीक है, जैसे कि अहमदाबाद ने start किया है वैसे आप slum development के लिए use कर सकते हो, ठीक है. rural level पे क्या है कि rural to urban migration ही कम हो जाए, need to develop the rural areas, create employment opportunities there so that prevention is prevention of migration is there. Then agriculture can be made remunerative. Then decentralization of development, ठीक है, to enhance the income of rural households. That can also reduce migration. And you can even, you know, develop industries there, ठीक है, that will actually create certain forward and backward linkages and reduce the migration. Then next is availability of social amenities such as water, education, electricity, health facilities, roads and telephones in rural areas. They can also go a long way in reducing the rate at which youth move to urban areas. तो अगर completely भी migration कम नहीं होगी तो at least उसका rate decrease हो जाएगा, ठीक है. Next, so what is the way forward? A way forward could be that you provide a higher quality affordable housing for the poor on the city's periphery. And for that, जैसे कि government ने प्रधानमंत्री आवास योजना शुरू किया है, that can be actually utilized to make affordable housing, especially on the city's periphery. And you can actually achieve housing for all by 2022. So mostly way forward may try to quote as many schemes of government as you can. Moving forward, GS2 का question है. GS2 का question is a very conventional question है, हर साल ही important होता है mains के लिए. Discuss the merits and demerits of conducting simultaneous elections for state assemblies and
पार्लियामेंट. तो लास्ट ईयर जैसे अभी प्रणब मुखर्जी ने 2017 में जनवरी में बोला था कि साइमल्टेनियस इलेक्शंस होने चाहिए, तो कोई ना कोई पॉलिटिकल लीडर डिबेट स्टार्ट कर ही देता है. सो यू शुड एक्चुअली बी प्रिपेयर्ड कि अगर ये क्वेश्चन आए तो आप डायरेक्टली मेरिट्स एंड डीमेरिट्स जो आपने दिमाग में है फटाफट से यू जस्ट गल्प देम आउट. ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं. व्हाट आर द मेरिट्स? मेरिट्स में सबसे पहले ये है कि हर, जैसे कि आप सेपरेट इलेक्शंस कंडक्ट करते हैं जब, तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंडिचर इनकर होता है. सो दैट इज़ ह्यूज. ठीक है, नेक्स्ट देन क्रूशियल मैन पावर, बर्डन ऑन क्रूशियल मैन पावर दैट इज़ डिप्लॉयड ड्यूरिंग इलेक्शन टाइम. Then increases in the cost of management to election commission. Election commission की जो cost of management है वो भी काफ़ी बढ़ जाती है. तो अगर आप simultaneous elections कराएंगे तो ये वाली जो problems हैं ये काफ़ी ज़्यादा solve हो सकती हैं. Next, the policy paralysis that results from the imposition of the model code of conduct during election time. क्योंकि frequent elections होते हैं तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तो लगना ही है, तो उसकी वजह से जो पॉलिसी पैरालिसिस होता है उससे भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है आम जनता का. इम्पैक्ट ऑन डिलीवरी ऑफ एसेंशियल सर्विसेज, देन इट ऑल्सो इफेक्ट्स पॉलिसी मेकिंग एंड गवर्नेंस एज द गवर्नमेंट इज ट्रैप्ड इन शॉर्ट टर्म थिंकिंग. ठीक है, उनको बस यही होता है कि हमें इलेक्शंस तक ही काम करना है और मतलब उसी से दे आर मोटिवेटेड बाय दैट ओनली. देन इट ऑल्सो पुट्स प्रेशर ऑन पॉलिटिकल पार्टीज स्पेशली द स्मॉलर वंस, क्योंकि इलेक्शंस आर इंक्रीजिंगली एक्सपेंसिव. सो फ्रीक्वेंट इलेक्शंस पुट्स अ प्रेशर ऑन द पॉलिटिकल पार्टीज ऑल्सो. नेक्स्ट, द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट विच कम्स इन टू फोर्स विद द अनाउंसमेंट ऑफ पोल डेट्स प्रिवेंट गवर्नमेंट फ्रॉम अनाउंसिंग एनी न्यू स्कीम्स, मेक एनी न्यू अपॉइंटमेंट्स, ट्रांसफर्स एंड पोस्टिंग्स विदाउट द अप्रूवल ऑफ इलेक्शन कमीशन. सो इट एक्चुअली ब्रिंग्स द नॉर्मल वर्क, जो नॉर्मल काम है, दैट टू अ स्टैंड स्टिल. तो अगर ये साइमल्टेनियस इलेक्शंस होंगे तो ये सब नहीं होगा एंड दैट विल बी अ ह्यूज थिंग. ठीक है, तो ये सब मेरिट्स हैं साइमल्टेनियस इलेक्शंस करवाने के. नेक्स्ट, व्हाट आर द डीमेरिट्स? एक तो यही है कि सेम टाइम पे आपको इलेक्शंस मैनेज करना है तो इट लीड टू एडमिनिस्ट्रेटिव हैसल्स. ठीक है, नेक्स्ट, पुट्स हैवी बर्डन ऑन द गवर्नमेंट. ठीक है, जिस फिस्कल ईयर में इलेक्शंस होंगे उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा बर्डन हो जाएगा गवर्नमेंट के ऊपर. देन इट इज़ ऑल्सो, ये भी काफ़ी मेजर इशू डीमेरिट कहा जाता है, इट विल लीड टू कन्फ्यूजन अमंग द लोकल एंड नेशनल इशूज़ ड्यू टू साइमल्टेनियस कंडक्ट. ठीक है, तो क्या होगा कि जो लोग हैं वो सेम पार्टी को वोट करेंगे. ठीक है, दे विल सपोर्ट फॉर द सेम पार्टी. देन नेक्स्ट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर स्टेट लेजिस्लेचर का डिसोल्यूशन हो गया बिफोर द कम्प्लीशन ऑफ फाइव ईयर टर्म तो इट विल ब्रेक द साइकिल अगेन एंड देयर बाय रेंडरिंग द होल एक्सरसाइज फ्यूटाइल. क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि किसी भी स्टेट में डिसोल्यूशन हो जाए, सब जो हमारी SLA होती है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, उसका डिसोल्यूशन हो जाए तो सारा साइकिल ब्रेक हो जाएगा और जो साइमल्टेनियस इलेक्शंस की एक्सरसाइज है दैट विल बी रेंडर्ड फ्यूटाइल. सो वे फॉरवर्ड क्या है? नो डाउट कंडक्टिंग कंकरेंट इलेक्शंस इज अ हमंगस लॉजिस्टिकल टास्क इन टर्म्स ऑफ डिप्लॉयमेंट ऑफ पर्सनल EVMs एंड अदर मटीरियल, बट द टाइम हैज़ कम टू मेक अ बिगिनिंग एंड इंश्योर political and administrative stability both at the central and state levels for the country to march unhindered on the path of progress. So, and once a political consensus is built on the issue, constitutional amendments could be put in place for a fixed tenure of the legislative bodies and the process can be kick started. But political consensus is difficult to achieve, especially for the regional parties. जैसे कि पीछे हमने demerit में पढ़ा कि लोग कन्फ्यूज़ हो जाएंगे और सेम पार्टी को ही वोट करेंगे. जो वो नेशनल लेवल पे करें वही स्टेट लेवल पे करेंगे. जो छोटी छोटी रीजनल पार्टीज़ हैं उनके उनको कंसेंसस हैं, ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है. बट वंस इट इज़ अचीव दिस प्रोसेस शुड बी किक स्टार्टेड. नेक्स्ट इज GS3. क्वेश्चन इज क्रिटिकली एनालाइज द एनवायरमेंटल इम्पैक्ट ऑफ द सब्सिडी. सो यू हैव टू एनालाइज द नेगेटिव एंड देन द पॉजिटिव इम्पैक्ट. हार्डली अगर हम देखें तो नेगेटिव इम्पैक्ट पे ही ज़्यादा आएंगे पॉइंट्स. सो देखते हैं. सो एक्सटर्नैलिटीज़ हैं जो नेगेटिव अटैच टू द सब्सिडीज़ आर. पहले हम बात करेंगे एग्रीकल्चर सब्सिडीज़ की एंड देन हम बात करेंगे एनर्जी सब्सिडीज़ की. तो एग्रीकल्चरल सब्सिडीज़ में क्या है, अगर हम बात करें MSP जैसे कि जो सब्सिडी दी जाती है उसमें मेजरली है ग्राउंड वाटर डिप्लीशन, ठीक है, इनएफिशियंट वाटर यूज़, मोनोकल्चर एंड लॉस ऑफ क्रॉप
डाइवर्सिटी, जैसे पंजाब हरियाणा में जहाँ पे राइस नेचुरली नहीं होता है, तो वहाँ पे बिकॉज इरिगेशन है इसलिए राइस इज़ ग्रोन, ठीक है, और क्योंकि वो प्रोक्योर हो जाता है, गवर्नमेंट प्रोक्योर्स इट, सो दैट इज़ वन ऑफ द इंसेंटिव ऑफ ग्रोइंग इट. बट राइस को ग्रो करने की वजह से क्या है, पंजाब में ग्राउंड वाटर डिप्लीशन हो रहा है, ठीक है, सो इट इज़ लीडिंग टू ग्राउंड वाटर डिप्लीशन एंड मोर ओवर इट इज़ लीडिंग टू मोनोकल्चर एंड लॉस ऑफ क्रॉप डाइवर्सिटी, ठीक है. सो दीज आर the reasons, these are the negative externalities of this. Then soil quality loss and degradation is also one reason that is happening due to agricultural subsidies, jaise ki irrigation mein. Then loss of farmer friendly organism because of the fertilizers and the pesticides ka jo use hai, uski wajah se ek cheez to yahi hoti hai ki fertilizers ka jo use hai agar wo zyada karenge, incessant karenge, to soil quality loss hoga, productivity kam ho jayegi, aur pesticides ka agar incessant use karte hain to farmer friendly ऑर्गेनिजम्स का लॉस होता है. देन फर्टिलाइजर्स क्योंकि एक्सेस में यूज होते हैं तो गोज टू द वाटर बॉडीज एंड देन दे कॉज द प्रोसेस ऑफ यूट्रोफिकेशन, अगेन डेट्रीमेंटल फॉर द इन्वायरमेंट. देन ओवर यूज ऑफ पेस्टिसाइड स्किल्स वेरियस नॉन पेस्ट एज वेल एज रेजिस्टेंट ब्रीड ऑफ वेरियस पेस्ट इट इमर्जेस और इंक्रीजेस. देन वॉट आर द नेगेटिव इफेक्ट्स ऑफ एनर्जी सब्सिडीज, दैट लीड्स टू पल्यूशन, ठीक है, इन्वर्टेड यूज ऑफ फॉसिल फ्यूल्स इज देयर. नेक्स्ट, इट ऑल्सो वॉज लीडिंग टू डिक्रीज्ड इन्वेस्टमेंट इन रिन्यूएबल एनर्जीज, बट अब गवर्नमेंट ने थोड़ा रिन्यूएबल एनर्जी को भी प्रमोट करना शुरू कर दिया है. देन सब्सिडाइज्ड इलेक्ट्रिसिटी इज़ मिसयूज्ड, काफ़ी ज़्यादा मिसयूज होता है सब्सिडाइज्ड इलेक्ट्रिसिटी का. और जो रेलवे पैसेंजर सब्सिडी है, क्योंकि क्रॉस सब्सिडाइजेशन है रेलवेज में, जो फ्रेट है वो काफ़ी महंगी है और जो पैसेंजर फेयर्स हैं वो काफ़ी सस्ते हैं. सो क्या होता है, फ्रेट मूवमेंट बाई रोड्स इज देयर, सो दैट इज़ कॉजिंग मोर पल्यूशन, एक्सीडेंट्स एट्सेट्रा. सो ये भी एक नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी है. और इसके बाद मेनी सब्सिडीज दे आर प्रोन टू लीकेजेस एंड दस एंड अप इन ग्रॉस मिसयूज विच डिस्टॉर्ट द मार्केट्स एंड हार्म इन्वायरमेंट, ठीक है. सो दीज आर द नेगेटिव इफेक्ट्स. देन पॉजिटिव इम्पैक्ट्स भी हैं, क्योंकि सब्सिडाइज्ड माइक्रो इरीगेशन इक्विपमेंट है और सोलर पैनल है, तो माइक्रो इरीगेशन इक्विपमेंट से हमने देखा है कि आप यू कैन एक्चुअली यूज़ लेस वाटर, है ना, and there are other benefits of micro irrigation. Then solar panels, again renewable energy, then clean stoves and chula, so they are actually promoting good environmental effects also. तो इससे environment को इतना नुकसान नहीं होता और ज़्यादा फ़ायदा ही होता है. Then MG Narega is being used to create rain water harvesting infrastructure, again you can say good for the environment. Then you have subsidized e-rickshaws and e-vehicles are there. Then subsidies in LPG, they have promoted use of cleaner fuel. Then lower tariffs are there for the import of cleaner energy, hence promoting renewable energy. So renewable energy is obviously good for the environment. So yes, subsidies, they are provisions for the poor, but there is inefficient use, okay. And so while using resources, consumers have to understand the implication of it and the limitedness of these. So they have to be used in proper way. So all the stakeholders, whether they are consumers or the government, they need to be efficient, responsible user and non-greedy to be able to tackle environment-related problems such as climate change. So we can say that subsidies are important, but हाँ, उनको हम इस तरह से देखें, climate change में वो ज़्यादा contribute ना करें या उसको कम करने की कोशिश करें. Next is GS4. In India, the public is so passive or disinclined to intervene or to help the victim when a serious crime occurs. Why? What measures can motivate people to intervene in crime situations and help victims examine? So, this process ko na hum bystanders apathy bhi kehte hain. Jab log kuch karte nahi hai, they are just standing instead of helping the people. जैसे कोई accident हो जाता है या कोई crime हो जाता है तो वो they don't help people or they don't intervene. So what are the reasons for these? So in India, people are reluctant to intervene in other situation or to aid the victims or even in reporting those cases. So what are the reasons? See, आजकल ना हम ये कहते हैं कि loss of cultural values, ठीक है, cultural values का loss हो गया है. A socio-psychological phenomenon है ये जो bystanders apathy है, it is social as well as a psychological phenomenon. कैसे वो हम देखते हैं, एक तो सबसे important ये है कि perceived diffusion of responsibility है,
आपको लगता है ये किसी और की प्रॉब्लम है, आपकी प्रॉब्लम नहीं है, और अगर आप कल को इस प्रॉब्लम में होगे तो आपको लगता है कोई और आपकी हेल्प नहीं करेगा, तो आप क्यों किसी की हेल्प करो? देन पीपल फील दैट नोबडी विल कम टू हेल्प देम इफ़ दे आर एंटैंगल्ड इन हेल्पिंग अदर्स, ठीक है, और इफ़ दे आर इन सेम सिचुएशन द अदर डे. नेक्स्ट, एंड इट इज़ मोर प्रेवलेंट इन अर्बन एरियाज़, इन रूरल एरियाज़, क्योंकि अर्बन एरियाज़ में एक तो प्रिवेसी है, प्रिवेसी का बहुत नॉर्म है अर्बन एरियाज़ में, सो दैट लीड्स टू डिटैचमेंट फॉर अदर्स. एंड अर्बन एरियाज़ में इंडिविजुअलिज्म बहुत है, सो दे थिंक के अर्बन एरिया में लोगों को लगता है कि दे कैन शाइन अलोन, दे डू नॉट नीड एनी वन, सो फीलिंग ऑफ कोऑपरेशन इज नॉट देयर. तो उनको लगता है कि दूसरे को हेल्प करने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इट इज़ नॉट देयर प्रॉब्लम. देन इकोनॉमिक वैल्यूज़ दे टेक प्रेसिडेंस ओवर सोशल वैल्यूज़, सो दे थिंक दैट टाइम इज़ मनी, कि उनके पैसे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एंड देयर इज़ दिस वैल्यू ऑफ मटीरियलिज्म दैट दे डोंट रियली हैव टू वेस्ट देयर रिसोर्सेज ऑन अदर्स. And next is media is also playing a role in this because it is desensitizing violence and death. तो लोगों को लगता ही नहीं है कि कुछ गलत हो रहा है, उनको लगता है part and parcel of life है और ऐसा होता ही है. And then victim effect. Every individual considers himself to be a victim. उनको लगता है कि उनके साथ ये नहीं हुआ but उनके साथ और, उनके साथ बहुत सारी problems हैं, so उनको tackle करना है rather than किसी और की problem को tackle करें. And then harassment faced. ठीक है, trust deficit है. Harassment कैसे है कि अगर आप किसी की help कर दो, let's say कोई crime हो गया, यू आर ट्राइंग टू हेल्प, तो एक तरह से पहले आपको जाके जो विटनेसेस हैं, ठीक है, दे आर हैसल्ड, ठीक है, दे आर हैसल्ड बाय द पुलिस, देन दे आर हैसल्ड बाय द जुडिशरी, सो नो वन रियली वॉन्ट्स टू गो देयर बिकॉज उनको लगता है कि फालतू के हैसल्स ही हैं, और दिस हैज एक्चुअली हैपन्ड बिकॉज इज लॉट ऑफ ट्रस्ट डेफिसिट इन द सोसाइटी, एंड दिस मे बी हैपन्स ऑल्सो. And lack of empathy is also majorly a reason why bystander's apathy is such a common thing these days. So what can be actually be done to motivate people, to help others? Humanistic values that can be in introduced in education, okay? Promotion of these values in education. Then police should also be sensitized ke jo witnesses hain unko zyada hassle na kiya jaye, unki harassment na ho, theek hai, wo bhi training the police to bhi president act karega aur log aayenge aage. Then एटीट्यूड ये इनकलकेट करना है लोगों में कि इफ़ ह्यूमैनिटी बेनिफिट्स दे विल ऑल्सो बेनिफिट, ठीक है, सो दे नीड टू हैव दिस एटीट्यूड ऑफ हेल्पिंग अदर्स. देन गुड समारिटन लॉ शुड बी लाइक पास्ट, ठीक है, ये होना चाहिए हमारे देश में गुड समारिटन लॉ, कि अगर इफ़ यू एक्ट एज अ गुड समारिटन तो आपको प्रॉपरली अप्रिसिएशन मिलता है और एटलीस्ट आपकी हरासमेंट नहीं होती है बाय अदर्स. And then belief perseverance should also be there. So these are the measures how, if followed, can actually motivate people. Okay? So thank you so much for listening.